Hello everyone. Today we shall start with our new chapter number 9, more on divisions. From that we will start doing exercise number 9A directly, because now we already know that what is a division and how to perform the division sums. Okay, so we shall start with exercise number 9A. Question number 1A of the exercise is 52 divided by 10. We are given two dividend number to divide by a single digit, and in which the remainder will be the number other than 0. 0 आपके सिवाय का कोई और number remainder में आएगा, ठीक है? We have to first divide and then we have to check also whether dividend is equals to quotient into divisor plus remainder is happening or not. That we have to check. Okay, 2 2s are 4, 5 minus 4 will be 1, and 2 will be brought down. 2 ke table mein 12 kab aata hai? 2 6 are 12. See here, aapke paas jo number hai dividend mein wo 2 digit number hai, to aapko kya karna hai, uske dono digits ko 1 by 1 divide karna hai. That is, your division will be grouped into टू ग्रुप्स, वंस एंड टेंस. टेंस के डिजिट को आप पहले डिवाइड करते हो और बाद में आप वंस के डिजिट को डिवाइड करते हो. टेंस के डिजिट को डिवाइड करते वक्त आपको क्या यहाँ पे देखना है कि टू के टेबल में 5 या 5 से छोटा नंबर कौन सा आता है और कब आता है. ओके, सो वी विल सी द टू टेबल. 2 वंस आर 2, 2 टूस आर 4, 2 थ्रीस आर 6. ओके, 2 3 are 6 you cannot write, because 6 is greater than 5. तो 2 3 are अगर आप नहीं लिख पा रहे हो तो exactly उसके ऊपर 2 3 are के ऊपर टेबल में क्या आता है, 2 2 are आता है, वो आप लिखोगे. That's what I have written. Okay, 2 2 are 4. Now this is the division, and now we will check whether dividend is equals to quotient multiplied by divisor or remainder. Quotient आपको क्या मिला है? 26. Okay, and what is the divisor? 2. 26 2s are 52. We will have to multiply these and check. See here, 52 is the answer. Whether we had 52 in the beginning, yes, we had already 52 as dividend when we started solving the question. Okay, तो जो आपको dividend दिया था वही आपको verify करने से number मिल रहा है, yes. Okay, next, 44 divided by 3, quotient into divisor plus remainder भी आपको यहाँ पे दिया है, हमारा remainder यहाँ पे 0. 52 plus 0 will be 52. Now next, number B. 44 divided by 3. अब आपको क्या सोचना है? 3 के टेबल में 4 आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो 4 से छोटा नंबर कौन सा आ रहा है और कब आ रहा है? ठीक है? So what will we do? We will see the 3's table. 3 ones are 3. Okay? 3 2s are 6. Now see, 6 is greater than 4. So you cannot write 6, that is 3 2s are you cannot write. अगर आप 3 2s are लिखने चाहोगे तो 4 के नीचे 6 आएगा, तो 4 minus 6 जो है वो possible नहीं है. इसलिए हम 3 2s are नहीं, उसके extreme ऊपर जो table में आता है वो लिखेंगे. तो वो क्या आएगा? 3 1s are 3. Okay? 3 1s are 3. 4 minus 3 will be 1, and then 1's digit will be brought down, that is here 1, 4, 14. अब आपको सोचना है कि 3 के टेबल में 14 आ रहा है, अगर वो नहीं आ रहा है तो उससे छोटा कौन सा नंबर आ रहा है और कब आ रहा है. ठीक है, 3 3's are 9, 3 4's are 12, and 3 5's are 15. Okay, so these are 3 5's are 15. 15 is greater than 14, so you cannot write it below 14.
आप नीचे नहीं लिख पाओगे, 3 5 सर अगर आप नहीं लिख सकते हो तो आपको उसके एक्सट्रीम ऊपर का नंबर ही लिखना है, 3 4 जाकर। ये सारे भी 9 6 एंड 3 ऑल आर स्मॉलर देन 14, दे ऑल कैन बी सबट्रैक्टेड वेरी इजीली फ्रॉम 14, बट देन टू वी विल राइट ओनली 3 4 एंड 12। फिर भी हम 3 4 सर ही लिखेंगे क्योंकि ये सारे जो नंबर्स हैं वो 14 से बहुत ज्यादा छोटे हैं। ओके, तो 14 से थोड़ा नजदीक होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, ऐसा नंबर आपको सेलेक्ट करना है, दैट इज 12 हियर। सो वी विल राइट डाउन 3 4 आर 12, 2 विल बी द रिमाइंडर एंड 14 विल बी द क्वेश्चन। नाउ चेक वेदर डिग्री 9 इज इक्वल्स टू क्वेश्चन मल्टीप्लाई by divisor plus remainder होता है कि नहीं होता है, ठीक है। What is the quotient here? 1 4 14. 14 into divisor that is 3 and quotient sorry remainder कितना है 2. 14 multiplied by 3. अगर आपको 14 का टेबल आता है तो आप इजीली लिख पाओगे 14 3 4 42। ओके, नहीं आता है तो आपको मल्टीप्लाई करने की मेहनत करनी पड़ती है। 42 प्लस 2 इज इक्वल टू 44, विच इज अ डिविडेंड इन द स्टार्टिंग ऑफ द सम। आपको यही नंबर डिविडेंड में दिया था जब आपने सम स्टार्ट किया था, 44 डिवाइडेड बाय 3। तो 44 यू आर गेटिंग अगेन at the end of the answer, it means the number you have obtained quotient is correct. Okay, आपका जो answer है वो correct है। Remainder वाले जो divisions है उसके लिए मैं आपको एक चीज सिखाऊंगी। सी 44 डिविडेंड की बात की मैंने, तो 44 को हम कितने parts में divide करेंगे? Equally 3 parts, ठीक है। क्यों 3 parts में divide करना है? क्योंकि आपको दिया है क्वेश्चन में डिवाइडेड बाय 3, तो व्हेन वी डिवाइड 44 इनटू 3 इक्वल पार्ट्स तो वो क्या होता है, तीनों पार्ट में 14 14 14 जाता है, ठीक है। तो तीनों पार्ट में 14 14 14 जाते हैं तो वो कितना हो जाता है कि 42। बाकी दो नंबर बचते हैं तो वो दो नंबर कहीं पे भी नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि दो के लिए आपको दो पार्ट इक्वल, ये जो तीन इक्वल पार्ट्स है वो इक्वल ही होने चाहिए, इन तीनों में इक्वल नंबर ही होने चाहिए। मैंने आपको जब डिवीजन चैप्टर स्टार्ट करवाया था तब सिखाया था कि वो जो स्टार्स थे या ट्रायंगल्स थे उनको आप वन बाय वन एवरी स्क्वायर में अरेंज करोगे, एक साथ नहीं। क्यों? क्योंकि वहां पे हमें ईच एंड एवरी स्क्वायर में नंबर ऑफ स्टार्स और नंबर ऑफ ट्रायंगल्स इक्वल रखने थे, तो यहाँ पे भी हम नंबर्स इक्वल रखेंगे। तो ये जो 2 है वो किसी ग्रुप में नहीं जा सकता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे 3 इक्वल ग्रुप्स है, तो ये 2 बच जाएगा, ठीक है। सो देन 2 इज गोइंग टू बी द रिमाइंडर। तो ये है रिमाइंडर वाले जो डिविजन है उनका एक्सप्लेनेशन। जब आप किसी भी नंबर को और किसी नंबर से डिवाइड करने जाते हो तो वो एग्जैक्टली जितना क्वोशेंट होता है उतने ग्रुप में जाता है, लेकिन फिर रिमाइंडर क्यों बचता है? क्योंकि वो फिर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पाता है, 3 के टेबल में 2 नहीं आता है इसलिए 2 बच जाता है, ठीक है। रिमाइंडर जो बचता है वो इन तीनों में से किसी ग्रुप में हम अकोमोडेट अरेंज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि तीनों ग्रुप में इक्वल नंबर्स होने चाहिए, अलग अलग नंबर्स नहीं होने चाहिए। सो दिस इज व्हाट वी हैव सीन इन द क्वेश्चन नंबर 1 ए एंड बी। नाउ वी विल मूव टू द क्वेश्चन नंबर 2 in which we are given 3-digit dividend numbers. 1 and 2 I have done on the board. Now 3 and 4 of question number 1 you will do on your own. Question number 1 के A and B numbers मैंने आपको board पे explain कर दी है, तो बाकी जो दस sums मैंने नहीं किए हैं उसके लिए आप C and D खुद करना, ठीक है। 526 divided by 2 is your next question. 526 divided by 2.
यहाँ पे आपके पास थ्री डिजिट नंबर है डिविडेंड में, तो व्हाट यू ऑल हैव टू डू इज आपका जो डिविजन है वो थ्री पार्ट में डिवाइडेड होगा। डिविजन की जो मेथड या जो सम है या प्रोसेस है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल हैव टू डिवाइड द 100 डिजिट, देन 10 डिजिट, एंड एट लास्ट यू विल डिवाइड द 1 डिजिट। ओके, सो वी शैल बिगिन विद 100 डिजिट। 2 के टेबल में 5 या उससे छोटा नंबर कब और कहां पे आता है? 2 1 2, ओके, फर्स्ट 2 0 0, 2 2 4, 2 3 6। Now see, this 6 is greater than 5. So we will not be able to write down 2 3s are. 2 3s are आप नहीं लिख सकते हो, इसलिए आपको उसके एक्सट्रीम ऊपर जो नंबर है टेबल में वो लिखना है। तो वो क्या है? वो है 2 2s are 4. That means 2 you are already given. Another 2 you will write down in the quotient and 4 will be written below 5. Now 1 2 12, where will 12 come in 2's table? 2 4 are 8. Okay, ये मैं जो लिख रही हूँ table वो आपको लिखना नहीं है, आपको orally सोच के याद करना है। मैं क्यों लिख रही हूँ? क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसके लिए आपके पास इतनी सारी जगह, इतना सारा टाइम नहीं होता है कि आप पहले पूरा टेबल लिख लो फिर यहाँ से डिविजन करो। वॉट यू विल हैव टू प्रैक्टिस फॉर इज आपको ओरल टेबल्स बोलने हैं एंड याद करना है कि इसके नीचे एग्जैक्टली कौन सा नंबर हम लिख पाएंगे। ठीक है, यू दीज सम्स आर इन द बिगिनिंग स्टेज नाउ, अभी ये हम स्टार्टिंग के स्टेज में है, अभी की हमारी प्रैक्टिस नहीं हुई है, इसलिए हम बोर्ड पे लिख लिख के कर रहे हैं। देन व्हेन वी विल हैव इनफ प्रैक्टिस ऑफ दिस सम एट दैट टाइम यू विल नॉट राइट डाउन ऑल दिस टेबल्स। आपके पास इतना टाइम भी नहीं होता, जब एग्जाम्स होती है तो आप डिविजन के लिए पूरा एक टेबल लिखोगे। So what you will have to do is you will have to practice more and more tables. You will have to revise them orally so that you can apply them when you start doing the sums. Okay? 2 5s are 10. 2 6s are 12. Okay? 2 के टेबल में 6 are 12 आता है। तो ये हो गया। Okay? 12 minus 12 is 0. Now we have wrote down 6. 2 के टेबल में 6 कब आता है? 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6. So 2 you are already given in the divisor. So what you will write in the quotient? 3 and 6 below the given 6. So 0 is the remainder and 263 is the quotient. Okay. अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर 2 में जो डिवीजन है उनको सिर्फ डिवाइड ही करना है सम्स को, यहाँ पे आपको चेक करना नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे हमारा सम नंबर 2 खत्म कर सकते हैं। नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2C, दैट इज 6408 डिवाइडेड बाय 4। 6408 डिवाइडेड बाय 4। अब आप देखोगे यहाँ पे ए नंबर मैंने बोर्ड पे किया है, तो बी नंबर जो है मैंने नहीं किया, तो इट डजंट मीन कि यू विल नॉट डू इट, आपको वो खुद ट्राई करना है। ठीक है, नाउ आई विल सी नंबर 4 इज द डिवाइजर। 4 के टेबल में 6 या उससे छोटा नंबर कब और कौन सा आता है? 4 0s are 0, 4 1s are 4, 4 2s are 8। नाउ सी दिस, 8 इज ग्रेटर देन 6, सो वी विल नॉट राइट इट डाउन बिलो 6। 6 के नीचे हम नहीं लिख सकते उसको, हम क्या लिखेंगे? 4 2s are के एक्सट्रीम ऊपर जो है वो लिखेंगे 4 1s are, 4 1s are 4। ये हो गया आपका एक पार्ट का डिविजन खत्म हो जाता है, तो आप दूसरे नंबर को या दूसरे डिजिट को नीचे ड्रैग करके लेके आते हैं। नाउ 2 4 24, व्हेन विल 24 कम इन 4's टेबल, दैट वी विल हैव टू लुक। ओके, 4 2s are 8, 4 3s are 12, 4 4s are 16, 4 5s are 20, 4 6s are 24. Okay, exactly 24 is coming in 4's table when multiplied by 6. Okay, so 4 which is given to you in
the divisor already. So 4 we will not write. We will write down 6 in the quotient. And 4, 6 are 24. Now, we have to see where will 0 appear or come in 4's table. 4 zeros are 0. So, 4 already is given to you in the divisor. You will not write it down. You will write down 0 in the quotient. And product of 4 into 0 will be written below 0. The last one, 8. 4 ke table mein 8 ka aata hai. 4, 2 are 8. Okay? Here also the remainder will be 0 and quotient is 1602. So this way you will do remaining sums of question number 2 on your own. Okay? Aapko khud sab aa hi jayenge divide karne sums. Agar aapko table aayenge to. If you will remember your tables very nicely, then only you will be able to do perform division and multiplication sums easily. Okay? Now we will see question number 3. आपके पास जो question number 3 है, उसमें से भी मैं आपको थोड़े sums करवाऊंगी, बाकी के तो sums आप खुद करना, ठीक है? 42 divided by 3. Question number 3A. Equally
इंटू टू पार्ट्स, ओके। अब दो पार्ट में 53 को डिवाइड कर रहे हो तो ईच पार्ट विल गेट 26 एंड वन विल बी द रिमाइंडर, बिकॉज ये वन है वो दोनों में से किसी एक पार्ट में हम एडजस्ट या अकोमोडेट नहीं कर सकेंगे, ओके। नाउ वी शैल मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4e, which is 79 divided by 6. Remainder and 263 will be the quotient. So
सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 5। Now we will do find D number, which is 607 divided by 5. Find zeros are 0. Find 1s are 5. Find 2s are 10. Okay. 6 से छोटा नंबर कौन सा आ रहा है? 5. कब आ रहा है? 1s are. So let me write down 5, 1s are 5. Now we bring down 10. When is 10 appearing in 5's table? 2's are. So 2 will be written in the quotient. Again, 5 के table में 7 से छोटा number कौन सा आ रहा है और कहां पे आ रहा है? So 5 के table में 7 से छोटा number आ रहा है 5. कहां पे आ रहा है? 1s आ रहा है. तो 1s are 5. Here also 2 will be the remainder and 121 will be the quotient. We will see the next question number 6. Which is 516 divided by 5. Question number 6A. 516 divided by 5. 5 के टेबल में 5 कब आता है? आपको सबको मालूम होगा 5 और 5. Okay? 5 के टेबल में 6 या उससे छोटा नंबर कौन सा आता है और कहां पे आता है? 5 1s are 5, 5 2s are 10. Now you see 10 is greater than 6, so it will be not written below 6. Okay, तो 5 2s are अगर आप नहीं लिख सकते हो उसके एग्जैक्टली ऊपर क्या आता है? 5 1s are 5. 1 0 10. Okay, 5 के टेबल में 10 कब आता है? 5 2s are 10. Remainder and quotient. Okay. Next. Question number D. 6D is 816 divided by 8. कब आता है? 7 के टेबल में
सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री. ओके, सेवन के टेबल में नाइन जा आता है सिक्सटी थ्री. Here you will take both the digits together. Why? Because the number or the digit in the hundreds place of the dividend is smaller than that of the divisor digit. Okay? यहाँ पे जो hundred की place में आपको digit दिया है वो divisor के digit से छोटा है, इसलिए आपको साथ में दोनों digit को लेके चलना है. Seven nine जा sixty three. Now seven will be brought down. Seven one जा seven. Okay, zero remainder and 91 quotient. Question number 7. A I have done. Now I do number B. 135 divided by 2. Question number 7B. 135 divided by 2. 2 के टेबल में 1 नहीं आएगा. ओके, तो आप 2 जीरो का जीरो स्टार्टिंग में लिखोगे ऐसा नहीं आप कर सकते हो. ठीक है, यू कैन नॉट राइट योर क्वेश्चन विथ जीरो, स्टार्टिंग विथ जीरो. तो जीरो आप नहीं लिख सकते हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये दोनों डिजिट साथ में थिंक कर रहे हैं कि 1, 3, 13 या उससे छोटा नंबर 2 के टेबल में कौन सा आता है और कब आता है. तो 2 6 जा 12. ओके, 2 6 जा 12. 15 से छोटा नंबर कौन सा आता है और कब आता है. 2 7 जा 14. 1 रिमाइंडर एंड 67 क्वेश्चन. ओके, now we will see question number 8A, which is 923 divided by 4. एग्जैक्टली 12 आ रहा है, कब आ रहा है 4 के टेबल में, 3 जा 3 इज लेस देन 4, सो इट विल नॉट अपियर इन 4th टेबल. 3 तो आएगा ही नहीं क्योंकि वो 4 से छोटा है, तो छोटा नंबर कभी बड़े नंबर के टेबल में नहीं आता है. तो आप क्या लिखते हो, 4 0 जा 0, 3 विल बी द रिमाइंडर एंड 230 विल बी द क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, इन विच वी विल डू नंबर सी. 8C इज 245 डिवाइडेड बाय 6. Here the hundreds digit is smaller than that of divisor, so we will take two digits together, that is 2, 4, 24. 6 के टेबल में 24 कहाँ पे आता है वो आपको फाइंड आउट करना है. सो यू विल पिक द टेबल ऑफ 6 एंड यू विल फाइंड आउट वेयर विल 24 कम इन इट्स टेबल. 6 1s are 6, 6 2s are 12, 6 3s are 18 and 6 4s are 24. Okay, 6 के टेबल में 5
नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि वो छोटा है, सिक्स है। ओके, तो क्या करेंगे हम, सिक्स जीरो सेवन जीरो लिख रहे हैं। फाइव इज द रिमाइंडर एंड फोर्टी इज द क्वेश्चन। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन वी विल डू। 9A is 5514 divided by 6. क्या करोगे, थाउजेंड्स का और हंड्रेड्स का जो डिजिट है उससे जो नंबर बनता है उसको सोचोगे, फाइव फाइव फिफ्टी फाइव, या उससे छोटा नंबर कौन सा आता है और कब आता है। ओके, सिक्स के टेबल में फिफ्टी फाइव से छोटा, तो स्पीक द टेबल ओरली एंड फाइंड आउट। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टीन, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, सिक्स एट जा फोर्टी एट एंड सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। इलेवन से छोटा नंबर कौन सा आता है और कब आता है सिक्स के टेबल में, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। ओके, सिक्स टू जा ट्वेल्व you cannot write below 11 because 12 will be greater than 11. So what will we do? We will write down 6. 1s are 6. Okay? 11 minus 6 will be 5 and 4 will be brought down. Okay? Ab 54. 5, 4, 54 hai wo 6 ke table mein kab aata hai? 6, 9s are. Okay? आपको पता चल गया होगा कि डिवीजन सम्स करने के लिए टेबल्स कितने इंपॉर्टेंट है। आपको टेबल्स बाय हार्ट होना कितना जरूरी है, इसलिए आपको टेबल्स अगेन एंड अगेन लर्न करने की मैं एडवाइस दे रही हूँ। ठीक है, जितना आप ज्यादा टेबल कर पाओगे उतने ही आपके डिवीजन के और मल्टीप्लीकेशन के सम्स आपके लिए इजी हो जाएंगे। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9C, 2181 डिवाइडेड बाय 3। थ्री के टेबल में 2 नहीं आएगा। ओके, तो व्हाट विल यू डू, यू विल पिक फर्स्ट टू डिजिट्स, 2121। 21 कब आता है थ्री के टेबल में आपको पता करना है, 3 7 सा 21। ब्रिंग डाउन 8, थ्री के टेबल में 8 कब आता है, या 8 नहीं आ रहा है तो 8 से छोटा नंबर कौन सा आ रहा है और कब आ रहा है, तो 3 वन जा 3, 3 टू जा 6, 3 थ्री जा 9, 9 आप नहीं लिख पाते हो, 3 थ्री जा 9 यू कैन नॉट राइट, सो एग्जैक्टली उसके ऊपर आ रहा है वो नंबर आप लिखोगे, दैट इज 3 टू जा। ओके, 2121, 21 कब आएगा थ्री के टेबल में, 3 टू जा 6, 3 थ्री जा 9, 3 फोर जा 12, 3 फाइव जा 15, 3 सिक्स जा 18, 3 सेवन जा 21, 3 सेवन जा 21, सो हियर 0 विल बी द रिमाइंडर एंड 727 विल बी द क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 10C आई एम डूइंग विच इज 8181 डिवाइडेड बाय 9। नाइन के टेबल में 8 नहीं आएगा, तो आप फर्स्ट टू डिजिट्स
81 जो जवाब आएगा, 9 के टेबल में कब आता है 81, 9 9 81, 8 आप नीचे लेके आए हैं, अब 9 के टेबल में 8 आएगा नहीं आएगा, तो क्या करेंगे हम, 8 से छोटा 0 आएगा, 9 0 0। आप स्टार्टिंग में दो डिजिट को साथ में रख के कर सकते हो डिवीजन, लेकिन फिर जब आपका डिवीजन स्टार्ट होता है तो इन बिटवीन आपको 1 by 1 डिजिट को नीचे लेके आना है। अगर 8 नहीं आ रहा है तो हम 8181 सोचेंगे, ऐसे हम नहीं करेंगे, लेकिन स्टार्टिंग में आप ऐसा कर सकते हो, बिकॉज यू कैन नॉट स्टार्ट राइटिंग अ क्वेश्चन विद 0, 0 से आपका क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट नहीं हो सकता है। इसलिए आपको क्या करना है, दो डिजिट स्टार्टिंग में आप साथ में ले सकते हो, वंस द डिवीजन इज स्टार्टेड यू कैन नॉट टेक टू डिजिट्स एट अ टाइम। 9 9 81, ओके, यू हैव 0 रिमाइंडर एंड 909 इज द क्वेश्चन। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 तक मैंने जितने भी सम्स करवाए हैं वो आपने सुन लिए, देख लिए और सीख लिए होंगे, ठीक है। जितने मेरे नहीं करवाए हैं वो सारे आप खुद ट्राई करोगे, आपके टेबल्स कितने स्ट्रॉन्ग है उसके ऊपर आप कितने जल्दी डिवीजन कर पाते हो डिपेंडेड है। क्वेश्चन नंबर 11 टू 15 ऑल आर ऑलरेडी इन्वॉल्व इन क्वेश्चन नंबर 3 to 10, उनकी जितनी भी मेथड्स है वो सारी क्वेश्चन नंबर 3 to 10 में आ जाती है, तो वो मैं नहीं करवा रही हूँ अभी, लेकिन आपको अपनी फैन नोटबुक में या तो होमवर्क में करने हैं वो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 to 15 यू विल डू इन योर फैन नोटबुक विथ योर ऑन, अपने आप से आप ट्राई करोगे उनको करने की। एंड क्वेश्चन नंबर 10 तक मैंने जितने सम्स करवाए हैं वो भी आपको करने हैं, मैंने नहीं करवाए हैं उनका भी सॉल्यूशन आप खुद फाइंड आउट करने की ट्राई करोगे। तो यहाँ पे हमारा एक्सरसाइज नंबर 9 ए खत्म हो रही है, एंड इसके साथ हम अपना वीडियो लेक्चर भी खत्म करेंगे। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग माई वीडियो।